बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम आपको नज़ला ज़ुकाम खांसी रेशे के लिए एक ऐसा कहवा बनाना सिखा रहे हैं जिससे आपकी खांसी रेशा नज़ला ज़ुकाम फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। कहवा बनाने के लिए हमें जिन अज्जा की ज़रूरत होगी वो ये है। सबसे पहले हमने लिया एक दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच भर के हमने सौंफ ली है, 1.5 टेबल स्पून हमने चीनी ली है और एक भरा टुकड़ा हमने अदरक का लिया है। आप चीनी अपने टेस्ट के मुताबिक भी डाल सकते हैं जितनी आप मीठा पसंद करते हैं। तो चले रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हम इसमें 2 कप पानी ऐड कर देंगे और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये आपकी तरफ से इनाम होता है, हमें प्यार होता है, तो चले जाए और सब्सक्राइब करें। अब हम इसमें अपने इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देंगे। और अब हम इसको ना उबलने के लिए रख देंगे। जब इसका रंग चेंज हो जाएगा तब ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए हल्का हल्का रंग चेंज हो गया है। अभी हमने इसको फुल चेंज कर लेना है। कहवा हमने छान कर डाल लिया और ये तैयार हो चुका है। ये कहवा हमारा तैयार हो चुका है। ये खांसी रेशे जुकाम और सीने की जकड़न के लिए नहायत मुफीद है। अगर आपको ये में से कोई मसला है तो आप ये ज़रूर ट्राई करें। आपका जुकाम, खांसी, रेशा और सीने की जकड़न फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी और आप सेहतमंद हो जाएंगे। अगर आपको लगता है कि मैंने आज आपको कुछ सिखाया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट सेक्शन में प्यार से कमेंट कर दे और लाइक कर दे, शेयर करें, कमेंट करें। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।